फाइनली फ्रेंड्स, आज आपको हमारे चैनल में कैट का 320 D2 देखने को मिलेगा, दो मशीन देखने को मिलेगा। तो इस चैनल पे आज तक कैट का कोई मशीन एक्सीवेटर में अपलोड नहीं हुआ है। 320 के अप्रोक्सीमेटली 3 टन के आसपास वाला कोई भी मशीन अपडेट नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये मशीन आपको मैं बता दूं, स्टार्टिंग में ही बता दूं, दोनों मशीन में 50 लाख में दोनों दे दूंगा। आवर्स मीटर क्या है, मशीन कंडीशन कैसा है देखने में, इससे पहले कुछ ओवरऑलिंग का काम हुआ है नहीं हुआ, सारा चीज़ मैं बताऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पे हैं, नए हैं, तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिए और कमेंट जरूर करिए कि नेक्स्ट वीडियो किस में चाहिए। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। आप इसका मूवमेंट देख सकते हैं कि मशीन बहुत फ्रेश कंडीशन से काम कर रहा है और अभी ये सॉइल पे काम कर ही रहा है। जहाँ पे है वहाँ पे खड़ा नहीं है, वर्क ऑन साइड में है। तो आप ये मशीन का कंडीशन आप देख सकते हैं। चलिए मैं इसका चैन का बता दूं। चैन इसका आपको 60 से 70% मिलेगा। इसका काउंटर वेट आपको साफ सुथरा मिलेगा देखने को। इसका केबिन भी साफ है, वो में किसी तरह का कोई दाग वगैरह नहीं है, ना राइट में ना लेफ्ट में, और इसका स्टिक भी फ्रेश है और बकेट भी फ्रेश है। ये इसका मैं एक चीज और बता दूं, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इसका चैन में अभी हाथ फिलहाल सभी का रोलर चेंज किया गया है। तो आप लोगों को रोलर चेंज करने का इसका जरूरत नहीं है। इसका करीबन जितना भी रोलर इस तरफ मैं आपको राइट और लेफ्ट दोनों में आपका रोलर इसमें चेंज होता है। आपको रोलर का टेंशन नहीं है, आपको रोलर एकदम 1 से 2 महीना पहले चेंज किया हुआ है फ्रेंड। और चलिए और इसका कुछ डिटेल्स मैं बता दूं। इसका बकेट का साइज है 1 क्यूबिक मीटर के आसपास इसका बकेट का साइज है। इंजन पावर है 149 हॉर्स पावर है। ऑपरेटिंग वेट है 22,970 और इसका मैक्सिमम डेप्थ 6,720 के आसपास जाके काम करता है। और हाइड्रोलिक सिस्टम है 205 और फ्यूल टैंक है इसका 300 लीटर के अराउंड इसका पूरा फ्यूल टैंक है। एक्चुअली फ्रेंड्स, ये कैट का मशीन इसलिए वैल्यू हो जाता है क्योंकि काफी क्लाइंट का मेरे कॉल रहता है कि सर हमको कैट का मशीन चाहिए। इसमें एक फायदा ये रहता है कि इसका रीसेल वैल्यू बढ़ जाता है। इसमें पार्ट्स जो इसका महंगा आता है लेकिन इसका रीसेल वैल्यू बनता है। अगर आप कोई साइड में आप काम कर रहे हैं तो आपको कहीं मशीन से धोखा देखने को नहीं मिलेगा कि नहीं भाई ये मशीन आपका ब्रेकडाउन हो गया है, आप मशीन पे आके काम कर लीजिए। तो इसका आपको ओवरऑल इसमें पार्ट्स महंगा है लेकिन बाकी ये मशीन वर्किंग में बहुत बेस्ट है। अभी तक आप फॉरेन में भी जाएंगे, इंडिया के बाहर में भी इसका बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलता है नहीं, इसीलिए इंडिया में भी ये बहुत मशीन सक्सेस है किया हुआ आज के डेट में। तो फ्रेंड्स, ये था इसका पूरा ओवरव्यू। और इसमें कुछ बताने जितना मैं ओवर कंफर्म कर दिया हूँ, इसमें जितना आपको बताना था उतना बता चुका हूँ। अगर कोई चीज़ हमारे से रह गया और इसका, तो वो भी आपको आप हमें मैसेज करके लोकेशन ले सकते हैं। अब मैं बता देता हूँ इसका आवर्स मीटर क्या है। इसका आवर्स मीटर चला हुआ है, एक 18,000 है, दूसरा भी 17,000, दोनों 17 और 18,000 के अप्रोक्सीमेटली चला हुआ है। पेपर का पोजीशन क्या है, इसका पेपर इन हैंड है। पेपर में इनवॉइस एनओसी आपको मिल जाएगा। लोकेशन क्या है, मशीन का इंपॉर्टेंट चीज है लोकेशन है ओडिशा। परफेक्ट लोकेशन के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं। इसका ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग 2018। फ्रेंड, जिस किसी को भी D2 चाहिए आप हमें मैसेज कर दीजिए और दोनों मशीन आपको 50 लाख में दे दूंगा। जीएसटी आपका लगेगा, एक्स्ट्रा जीएसटी जितना भी देते हैं वो आपको बिल उसका कट के मिल जाएगा। 60-40 के रेशियो में आपको पूरा ये बिलिंग हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा चैनल पसंद आया और ये वीडियो भी पसंद आया। अगर नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए जरूर मेंशन करिएगा और लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।